इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Acute exacerbations of the asthma, acute COPD, chronic obstruction pulmonary disease. हॉलमार्क, इसका बड़ा निशान है, हॉलमार्क बड़ा निशान of acute exacerbations of the both these disorders is acute airways inflammation and bronchospasm, both asthma आपको मैंने बताया ना आगे कि एलर्जिक अस्थमा भी हो सकता है, सीजनल भी हो सकता है, और उसमें आपके जो रेटलिंग कफ हो सकती है, खड़खड़ सीटियाँ विजिंग शुरू होती है, और विजिंग और ये जो विस्लिंग है, इसके लिए आपके पास जो दवाइयाँ हैं वो है ट्यूबरक्लोनियम, बेसिलिनियम, स्टेनोमेट, एल्ट्रमटार्ट, काली सल्व, कास्टिकम, सिपिया, सनेगा, ये जो दवाइयाँ हैं ये COPD और अस्थमा में काम आती है, और यही इमरजेंसी लैक्सिलाइकोकार्डियोलॉजी। फिर आप उसके रेटलिंग कफ जब आएगी ना, रेटलिंग आ जाएगी, सीटियां बज रही हैं, तो सीटियों पे तो बहुत, और विजिंग पे जो ज्यादा असर रखने वाली दवाई है वो है एल्ट्रमटार्ट, और एल्ट्रमटार्ट को हेल्प आउट करती है स्टेनोमेट। स्टेनोमेट आपकी चेस्ट के अंदर एक एनर्जी पैदा कर देती है, और वो डिजीज को कोप करने की सलाहियत पैदा करती है। हम हर चेस्ट के इन्फेक्शन में, चेस्ट की रेटलिंग कफ में, एस्थमा में हम स्टेनोमेट का जरूर इस्तेमाल करते हैं। मतलब हम बेसिलिनियम दे देंगे, एक स्टेनोमेट दे देंगे, उसके बाद एल्ट्रमटार्ट दे। मोस्टली रेटलिंग को एल्ट्रमटार्ट ठीक करती है, कहीं एल्ट्रमटार्ट फेल होती है तो काली सल्फ। लेकिन याद रखें, एल्ट्रमटार्ट और काली सल्फ जो है वो गट्ठे नहीं जाएंगे, दोनों एक दूसरे के निमिकल हैं, दोनों गट्ठे नहीं जाएंगे। फिर बुओं की जो कफ है वो रेटलिंग है, वो सनेगा है। फिर हमारे पास एक और दवाई है लोबेलिया इन्फ्लाटा, यार बड़े मजे की दवाई है लोबेलिया इन्फ्लाटा, द अटैक्स ऑन द न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व्स। न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व्स क्या करती है कि आपकी अपर एंड लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स को पैरालाइज करा देती है। और ये आप बोरक पढ़े, और बोरक की समरी के अंदर उसने लिखा हुआ है, दूसरी या तीसरी लाइन है कि लोबेलिया इन्फ्लाटा अटैक ऑन न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व। एस्थमा, अब ड्राई कफ के साथ अस्थमा आता है, क्रोलियम रूब्रम। और ये याद रखें कि अस्थमा की बेसिस में क्या है, ट्यूबरक्लोसिस है। अस्थमा की बेसिस में क्या है, साइकोसिस है। और वो बेस सेट करें, और इनहेलेंट क्या कर रहा है, तो कार्सिनोसन है, ड्राई कफ है, क्रोलियम है, स्टिक्टा है, मैंथा पिपरेटा है, स्पोंजिया है, ब्रायोनिया है, रूमेक्स है। मेरे पास एक डॉक्टर तारक, तो मैं गट्ठे बैठे थे, एक मरीज आया तो कहने लगा जी मेरी बीबी को खांसी थी, तो मैंने दुनिया जहान का इलाज कराया तो उसकी खांसी ठीक नहीं, जो कोई 25 साल पुरानी बात है। तो मैंने कहा किससे बेटी, कहता मैंने काशी राम जाके खरीदा, और मैंने ए से जी पढ़ना शुरू किया। जब मैं मेंथा पिप पे पहुंचा तो उसमें लिखा था हर किस्म की खुश खांसी की दवा मेंथा पिप है। तो मैंने जाके वो ली और बेबी को दी, तो बेबी ठीक हो गई। समझ आइए आपको। तो मेंथा पिप, ड्रोसेरा, स्टिक्टा, रूमेक्स, ब्रायोनिया, क्रोलियम रूब्रम, ये सारी ड्राई कफ है। और सबसे बड़ी जो COPD की पैथोलॉजी पे जो दवाइयां काम करती हैं वो है ट्यूबर, बेसिलिनियम, ड्रोसरा, फास्फोरस, आर्सेनिक आयोडाइड। कमाल है।
ये ऐसी दवाई है आर्सेनिक के जो लिवर की और लंग्स की बेशुमार पैथोलॉजी को कवर करती है ऑन द बेस ऑफ द ट्यूबरकुलोसिस, ऑन द बेस ऑफ ट्यूबरकुलोसिस। ये इंटरस्टिशियल सेल डिजीज को ठीक करती है, ये फाइब्रोसिस को ठीक करती है ऑन द बेस ऑफ ट्यूबरकुलोसिस। और यहां जो सीओपीडी है, इसकी एक और बड़ी वजह है, वो वजह यह है कि जो तंबाकू का जिनका इस्तेमाल है, ये सीओपीडी के लोग ज्यादातर, बहुत बड़ी इस पे रिसर्च है कि ये टोबैको खाने वाले होते हैं, ये टोबैको पीने वाले होते हैं। तो ऐसे लोगों को क्या करेंगे, टोबैकम 200 डेली डोज दे दें, फौरी तौर पर 1 ml दे दें। और ये जो तंबाकू की वजह से लंग्स खराब होते हैं, और बहुत ज्यादा लंग्स टीबी की वजह भी है, साइकोसिस की वजह भी है, और क्या है, ट्यूबरकुलोसिस, तंबाकू भी वजह है। टोबैको का जो असर जाहिर करता है वो तो लॉ जो हम कह रहे हैं प्राइमरी और सेकेंडरी, तो टोबैको ये उसकी पोटेंसी में देंगे तो उसको रिवर्स कर देगा, आसान तरीका है। वैसे तो कैलेडियम सेक भी है, लोबेलिया इन्फ्लाटा भी है, डेफिनेट इंडिका भी है, लेकिन आपको ज्यादा रिजल्ट देगी। और इवन टोबैको के इस्तेमाल से अगर कैंसर भी हो जाता है ना, तो टोबैको पोटेंसी में ठीक कर देती। इसका जो इफेक्ट्स है, ये क्या करता है, सीओपीडी, आपको मतलब पता होना चाहिए। टोबैको रोज 200 की दे देंगे, ट्यूबर दे दें, खड़खड़ होते हैं, स्टेनामेंटम टाल दें, उसका ठीक हो जाएगा। 60 टोबैको दें, टोबैको जब तक नहीं देंगे ठीक नहीं होगा। बेस क्या कही, ट्यूबरकुलोसिस, साइकोसिस, टोबैको। ये लेक्सिस लाइकोकार्बोवेज एक मकसद के लिए यूज होगी, वो क्या, डेलिएट करना, फौरी तौर पे ब्रोंकाई डेलिएट करने के लिए। बात समझ आया।